क्या दोस्तों आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं? अगर दोस्तों आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं दोस्तों तो आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलता है दोस्तों। प्रॉब्लम आपको ये देखने को मिलता है कि दोस्तों आपका कोई भी मैसेज इंस्टाग्राम पर करता है तो आपका जो टोन नोटिफिकेशन है यहाँ पर, मैसेज नोटिफिकेशन यहाँ पर नहीं बच पाता है दोस्तों। चाहे आपको कोई कमेंट कर दे आपका स्टोरी में या रील्स पर, तो आपको जो यहाँ पर टोन जो है इंस्टाग्राम का नहीं बच पाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका नोटिफिकेशन टोन या आपका मैसेज टोन कैसे बजेगा। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। और आप जैसे ही इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर देंगे उसके बाद आप प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक कर देना, ठीक है। तो चलिए मैं प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक कर लेता हूँ। और प्रोफाइल पिक्चर पर आप जैसे ही क्लिक कर देंगे उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या, यहाँ पर आपको थ्री लाइन ऑप्शन शो करेगा राइट साइड में, ठीक है। उस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री लाइन पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पर कि आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है, ठीक है। सेटिंग एंड प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। और आपको मोबाइल में केवल सेटिंग ही शो करता है, सेटिंग में क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सेटिंग एंड प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन पर आप क्लिक कर देंगे उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, अगर आपका ये इनेबल हो, अगर आपका ये पॉज और इनेबल हो तो आपको इसको डिसेबल कर देना है। जैसे आप मेरे मोबाइल में शो कर रहा है वैसे ही आपको रहने देना है, ठीक है। आपको इसको इनेबल नहीं करना है। और दोस्तों आपको उसके बाद आपको मैसेज में चले जाना है, ठीक है। यहाँ से मैसेज में चले आना है यहाँ पर, और यहाँ पर आने के बाद क्लिक कर देना है। और क्लिक करना है दोस्तों यहाँ पर जितना भी दिख रहा है यहाँ पर मैसेज रिक्वेस्ट सबको ऑन कर देना है। ग्रुप रिक्वेस्ट मैसेज सब आपको इनेबल यहाँ से कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग शो करेगा, ठीक है। एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर अगर आपका इनेबल ना हो दोस्तों, यहाँ पर देखते हैं अलाउ नोटिफिकेशन यहाँ पर शो करे, ठीक है। और आपका इनेबल ना हो इसको तो आपको फाइनली को करना क्या है, आपको इसको इनेबल कर देना है, ठीक है। आप इनेबल कर देंगे तो यहाँ बहुत सारा आपको देखने को सेटिंग मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर ऑल डायरेक्ट नोटिफिकेशन, ऑल इंस्टाग्राम नोटिफिकेशन बहुत सारे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका जिसका भी नोटिफिकेशन आपको चालू करना है नोटिफिकेशन साउंड उसका यहाँ पर चालू कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मेरे को यहाँ पर कमेंट लाइक का यहाँ पर नोटिफिकेशन चालू करना है, ठीक है। मतलब कोई कमेंट करे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन बजना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ कमेंट लाइट पर क्लिक कर दूंगा। और कमेंट लाइट पर क्लिक करने पर दोस्तों यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर नीचे एडवांस शो करेगा, ठीक है। एडवांस पर क्लिक कर देना है। और एडवांस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखते हैं मेरे यहाँ पर साउंड का ऑप्शन शो करा है, ठीक है। यहाँ साउंड का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर नॉन पर सेलेक्ट, ठीक है। तो मैं चलिए यहाँ पर कोई सा भी यहाँ पर नॉन से हटा देता हूँ और कोई सा भी यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं इस टोन को ले लेता हूँ, यहाँ पर ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो मेरे यहाँ पर देख सकते हैं मेरा पेपर सेट हो चुका है यहाँ पर। और मैं कभी भी यहाँ पर कोई मेरा यहाँ पर इस्ती करेगा तो यहाँ पर मेरा टोन बजना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी बताता हूँ दोस्तों, यहाँ पर क्लिक करना दोस्तों ये भी बताता हूँ दोस्तों कि मेरा भी यहाँ पर जो है मैं कमेंट लाइक यहाँ पर नोटिफिकेशन चालू किया हूँ, ठीक है। आपका यहाँ पर जो भी यहाँ पर करना होगा उसका कर सकते, ठीक है। यहाँ बहुत सारा दिया है, फर्स्ट पोस्ट एंड स्टोरीज, कमेंट लाइक, फ्रेंड ऑन इंस्टाग्राम, कमेंट लाइक, मतलब जिसका आपका नोटिफिकेशन चालू करना होगा साउंड का यहाँ से सबका कर सकता है, ठीक है। मेरे केवल यहाँ से मेरा यहाँ पर कमेंट लाइक का नोटिफिकेशन चालू करना था, मतलब साउंड का, तो उसका लिए मैं यहाँ पर कमेंट लाइक कर दिया। लेकिन दोस्तों आपको केवल लाइक का नोटिफिकेशन चाहिए, तो यहाँ पर देखते हैं लाइक का भी ऑप्शन शो करा है, ठीक है। यहाँ पर लाइक का भी ऑप्शन शो करा है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको एडवांस पर चला जाना है। एडवांस पर जाने के बाद यहाँ पर करना कि यहाँ पर साउंड पर क्लिक कर देना है। और साउंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर कोई सा भी इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर डन कर देना। इससे होगा क्या दोस्तों, आपका कोई भी इंस्टाग्राम में स्टोरी या कुछ भी आपको लाइक करेगा तो दोस्तों होगा क्या कि आपको यहाँ पर टोन बजना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर बहुत सारा सेटिंग आपको देखने को यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड या नोटिफिकेशन टोन आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन मेरे को केवल यही करना था, इसके लिए मैं यहाँ पर कर रहा हूँ और आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि वीडियो पसंद आएगा फ्रेंड। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी साथ में सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तब तक मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।